हे दोस्तों, कैसे हो सभी लोग। स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। गाइस, मैं फिर से आ चुका हूँ ग्रैनी की एक और वीडियो के साथ। तो पिछली वीडियो में आपने देखा होगा कि मैं ग्रैनी ये दादा दादी के घर से भाग गया था। तो इस बार मैं इनकी बोट लेके भागने वाला हूँ। तो उसी की बेटी बांध लो, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल बने हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। पिछली वीडियो में तो आपने बड़ा अच्छा सपोर्ट दिखाया था, इस वीडियो में भी दिखा देना, थोड़ा सपोर्ट दिखाओ गाइस, अभी वीडियो और मैं बना पाऊंगा। तो चलो सीधा गेम को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सीधा लीवर को फ्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पे तो नीचे लाता हूँ और चलते सीधा ऊपर के लिए, क्योंकि सामान सारा वहीं पे पड़ा होगा। वैसे दादा दादी इस बार मेरे ख्याल से पूरा प्लान बना के आए होंगे, क्योंकि पिछली बार मैं भाग गया ना इनके घर से, तो इस बार पूरा सोच के आएंगे कि बोले ये फिर से आएगा तो फिर से हम भाग ना जाए। इस बार पूरी प्लानिंग की होगी इन्होंने। दादा दादा चला गया, दादी क्यों नहीं आई? मैं थोड़ी आवाज़ कर लेता हूँ। पीछे हुई ये घंटी कौन बजा रहा है पीछे? चलेगी ऊपर, देखा था मैंने। वापिस आ गई, दादा भी आ गया। वो मर गया मैं। ओ शिट, वो मार दी उसने। पहली गलत शुरुआत होगी यार। इस दादे ने तो दादा दादी ने दोनों ने ऐसे किया हुआ था कि इसको मार कर रखना है, इस बार इसको भागने नहीं देना। गेट वो आ गया। अब मुझे फिर से इनको नीचे बुलाना पड़ेगा, या टाइम वेस्ट हो रहा है और कुछ नहीं। एक एक्स्ट्रा डे वेस्ट हो गया मेरा। ये लिवर फ्लिक कर दी मैंने, अब मुझे यहाँ पे छुपना पड़ेगा, क्योंकि पिछली बार भी इन्होंने यहीं पे मिल दिया था मेरे को। तो टाइम बहुत लगाते हैं, एक तुम इजी मोड में खेलना ना, स्लो चलते है। ये दादा तो चला गया, दादी क्यों नहीं आई? आ गई, मैंने देखा नहीं, या कहीं और चली गई है। वो घंटिया बजाता कोई, वो चली जाती है उसके पीछे। घंटिया बजाता कौन है? मैंने देखना है एक बार, वो उसको उड़ा दूंगा मैं। अरे यहाँ पे देख लेता हूँ ड्रॉर में क्या है। कुछ कुछ नहीं यहाँ पे, इसमें देखूँ कुछ नहीं। ऊपर चलता हूँ, ऊपर मिल जाए कुछ, मेरे पास है नहीं कुछ भी। ये क्या है? कटिंग प्लेयर लेना चाहिए था। बोट की, चलो बोट की तो मिल गई, पहले पहले सामान तो मिल गया मुझे। बस थोड़ी सी स्पार्क प्लग और एक स्टेयरिंग व्हील चाहिए, और गैसोलीन चाहिए, बस काम हो जाएगा। ठीक है, पड़ा हुआ है। ये पहले गद्दे पीछे कर। ठीक है, गैसोलीन भी मिल गई, बहुत बढ़िया। गैसोलीन भी मिल गया। अभी यहाँ पे ड्रॉर है एक, यहाँ पे भी मिल जाए कुछ अच्छा सा। वो वेपन की, बहुत बढ़िया। अब मैं दादी तेरे सिर पे मारूंगा गोली, गोली सीधा आर पार कर दूंगा। और दादी के तो मैं उसी ने मारा था ना पिछली बार मुझे, उसकी तो मैं। और ये ड्रॉर भी ऐसे खाली पड़े हुए, कुछ नहीं रखा है यहाँ पे कुछ भी अच्छा सा। तो यहाँ पे मैं आवाज करता हूँ इसको नीचे गिरा के। तो दादी यहाँ पे आने वाली है, तो मुझे नीचे यहाँ से दे, पर वो आनी तो चाहिए थी, पर मैंने आवाज कर दी यहाँ से नीचे आके। यहीं पे ना बैठी हो, ये सामने से आ रही है। ऊपर क्यों नहीं गई तू? ये बुढ़िया तेरे कौन इतने तेज है क्या? अब बुढ़िया हो चुकी है तू, तेरे कहाँ तेज नहीं है? तेज नहीं होनी चाहिए, ये तो कुछ भी सुन के आ जाती है। चलेगी चलेगी क्या? देखो, चलेगी गई। हाँ चलेगी चलेगी। और मुझे वो शेल्फ साइड करनी पड़ेगी, वो बुक खींचनी पड़ेगी। जा रही है, भाग जाए यहाँ से, नेट पड़ेगी अभी। इसको मैं खींचू पहले, ठीक है। ये बस खुल जा। बस मिल गई मुझे शॉट गन। अभी अभी नहीं छोड़ूंगा इनको मैं दोनों। एक ये, बस आ जाओ, आजा बुड्ढी। बुढ़िया कहाँ गई तू? कोई दिख नहीं रहा मुझे, बात करनी पड़ेगी मेरे हिसाब से। दिख नहीं रहा, पहले मैं उसको ड्रॉप कर देता हूँ। अब आएगी दादी,
जिसने खेल दिया होगा ना, मैंने कुछ जवाब कर दिया। बस अब मरेगी वो। एक बार सामने तो आए, कहाँ से आ रही है? वो आ रही है। ये पड़ा हेडशॉट। हेडशॉट तो नहीं पड़ा पर 2 मिनट 30 सेकंड की हुई है, बहुत बढ़िया। वो आ गया दादा भी। दादा ये ले उल्टी गए थे मुझे। क्या है? ट्रैप भी लगा के मर गई थी, तब भी ट्रैप लगा दी। गोली पड़ी है तब भी शर्म नहीं है। यहाँ पे भी देख लेते हैं कुछ क्या पड़ा हुआ, कुछ भी नहीं। यहाँ पे सारी जगह चेक करके देख लेते हैं। यहाँ पे जो है वो स्पार्क प्लग मिल गया। चलो मेरे पास ऐसे एक स्टीयरिंग व्हील लग रहा है, मेरे पास तो सब कुछ मेरे पास है। एक पैडलॉक की चाहिए मुझे, बाकी सब सामान मेरे पास है। मैं ड्रॉप कर देता हूँ अभी। ये तो रूम तो खुल गया। ठीक है, सेफ ही मैं सेफ खोलाता हूँ। सेफ में क्या था, मुझे मिल जाए कुछ कुछ है। ठीक है, डोर हैंडल मिल गया मुझे। डोर हैंडल मिल गया मुझे। चाहिए पैडलॉक की और I see you.